not like that he has done, he has covered everything and he is always right. No, it is not like that. Had it been the case, the journal has seized the publication. No, the knowledge domain is full. We don't have this space for you. It's not like that. So, critically analyze the authors. More you will be critical, better you will be understanding the things. After reading, we conclude the text as summary. Reading the summary part. Lekin in case of critical reading, we interpret and describe the text. Interpreting the things is important. When we perform the experiments, I used to say my PG student, not for the UG student. PG student, just not write after the completing the practicals. Just not write result. Discuss it. Result and discuss it as we write. So that I can put something in their mind regarding the academic writing. That you will have to discuss your result. Why it has come so. Even in the field studies, even in the survey studies, is it so that you had applied the SPSS, you will have this questionnaire survey you have done and you have put the result. You discuss them, isn't it? Until and unless a good discussion, there is no use of any paper. So language, that's important point, is language. Doing with language is output, is a reflection of language you have absorbed. Jo reflection, jo language aapne seekhi hai, wohi language aap output nikalta. You must have a good vocabulary, especially in terms of your domain of knowledge. Okay. To write better, you have to read the best. If someone is able to communicate effectively, it means he has the habit of reading. A good reader. You will have to be. Academic writing requires the awareness to the language. Awareness to the language must be there. If you get the time, please see the difference in the language. You see the news in the CNN and see the news in BBC. I used to have application, BBC application in my mobile phone. Then I used to refer their language. However, I use it for many purposes. But they have the different style of presentation when they are writing news. They are very straight away. When we are writing, when you see the report of New York Times and you see the report of Indian Express, the difference will be there. That is the language. Because input is different there, input is different here. That's why output is different. So, it depends. Jaisa aap apne ko banayenge, waisa hi ban paye. So, aapko practice mein lana padega. You have to make in your practice. You know, my son, my 12-year son, he's a very effective communicator. You make him in the dais, he will utter out the thing like anything. Because he sees, he observes us. I never take him to the conferences or like that when we are speaking. But we used to talk. I used to trigger him that spontaneously you should be able to express your thoughts. Express it. So he's a very effective communicator. अचानक से नहीं बनते हैं कुछ हम सोचते हैं कि बच्चा अचानक से अंग्रेज बन जाए ऐसा नहीं आपको बनाना पड़ेगा इफेक्टिव देखिए कम्युनिकेशन से मेरा मतलब खाली मैं फिर लैंग्वेज पे नहीं जा रहा हूँ आई एम फोकसिंग ऑन द कॉन्फिडेंस आई एम फोकसिंग ऑन द पर्सनैलिटी डेवलपमेंट ऑन दैट इश्यू सो बिकॉज अंटिल वी आर कॉन्फिडेंट वी कैन नॉट एक्सेल इन एनी फील्ड इट इज नॉट जस्ट अबाउट द कम्युनिकेशन इट्स अबाउट द राइटिंग इट्स अबाउट पुटिंग अवर व्यूज इन द मीटिंग मैंने देखा कई अच्छे अच्छे जो सोच समझ वाले होते हैं कई बार झिझकते हैं लोग और बोल नहीं पाते हैं चीज में जब उसका मीटिंग खत्म हो जाती है अरे इसको तो ऐसे करना था अरे भाई वही बोल लेते यार होता है कई बार और कई बार जो उनको सुन के जो लगते हैं वो बात को पूरी कर रख नहीं पाते और क्यों ना हम फर्स्ट रेफरेंस बने उस चीज को अपने सामने इफेक्टिवली रखें लैंग्वेज का बात छोड़ दें जब भी आप कोई थॉट देते हैं कोई विचार देते हैं तो अपना लैंग्वेज बात छोड़ दीजिए यू शुड बी कॉन्फिडेंट इन योरसेल्फ एंड होल्ड ट्रू फॉर द एकेडमिक राइटिंग गुड नॉलेज ऑफ ग्रामर वोकैबुलरी mechanics is also a main part of academic writing which helps in clear demonstration of your ideas in a sophisticated and precise way. देखिए आपकी इंग्लिश होनी चाहिए मक्खन की तरह जब when you write in English. I think हिंदी में आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज के अलावा मेरे ख्याल से आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज में ज्यादातर लोग अब इंग्लिश में ही लिखते हैं बहुत कम जर्नल हिंदी के होंगे आपकी इंग्लिश वो अभी सर आया था एक यूजीसी ने कहा कि बस इंग्लिश में ही लिखना पड़ेगा आपको जर्नल ऐसे ही ऐसे ही
उसका एक मैं आई विल गिव यू द रीजन बिकॉज इन हिंदी जर्नल्स इफ यू आर हैविंग से फॉर एग्जाम्पल देर इज नो वाइट कवरेज उसको पढ़ेगा कौन वर्ल्ड में कितने परसेंट लोग हिंदी बोलते हैं बताएं भाई जब अगर जो हमारा मुद्दा है अवर केस इज टू डिसेमिनेट द नॉलेज ग्लोबली एंड वी वॉन्ट अवर प्रेजेंस ग्लोबली देन वी हैव टू राइट इन द ग्लोबल लैंग्वेज दैट इज इंग्लिश इजंट इट एंड देन ओनली देन वी कैन हैव इट दैट देन आई विल कम ऑन द इंडेक्सिंग थिंग कि इंडेक्सिंग कैसे होती है इंडेक्सिंग भी इंग्लिश जर्नल्स की होती है जर्नल या फॉरेन लैंग्वेज में केवल CJK चाइनीज जापानीज एंड कोरियन थ्री लैंग्वेज थ्री अपार्ट फ्रॉम इंग्लिश ओनली थ्री जर्नल्स CJK बोलते हैं चाइनीज जापानीज एंड कोरियन इन्हीं के जो जर्नल्स हैं उनकी इंडेक्सिंग होती है बाकी किसी की इंडेक्सिंग होती नहीं इंडेक्सिंग होगी तभी पता चलेगा कि उसका बेंचमार्क क्या है देन ओनली देन ए जर्नल विल बी रिकॉग्नाइज्ड एंड देन ओनली देन योर वर्क विल बी एट ए ग्लोबल प्लेटफॉर्म नाउ अदर ट्रेड्स रैशनल लॉजिकल सीक्वेंशियल फ्लो वन बाई वन कैस्केड एक के बाद अपने आप होता चला जाए चीजों को कोई फ्लॉ नहीं होना चाहिए कि यार इसके बाद ये कैसे आया जब मैथ्स में हम करते हैं ना तो स्टेप्स के नंबर मिलते हैं हर एक चीज के इन द सेम वे एकेडमिक राइटिंग में भी हर एक स्टेप स्मूथ होना चाहिए जो खुद ही पता चल जाए कि इसके बाद ये आना चाहिए था मतलब अगर कहीं लगे आपको ये आपको भले ही ना पता हो पढ़ने वाले को इसके बाद क्या आना था पर कोई चीज जो आनी थी वो नहीं आई तो उसे पता चल जाता कि यहाँ फ्लॉ देयर इज समथिंग मिसिंग है दैट मिसिंग लिंक मस्ट नॉट बी देयर रीडर फ्रेंडलीनेस ऑब्वियसली द पापा शुड बी आर्गुमेंटरी यू शुड ट्रिगर आर्गुमेंटेशन यू शुड ट्रिगर आर्गुमेंटेशन मुझे ट्रिगर से याद आया in graduation one of our professor used to say that when he is delivering his lecture very frequently as he used to say aur jo hai wo gulab jamun to itna khatta tha ki jiske ko hai to kya uske baad aage bolte chale gulab jamun khatta tha to usne jo hai chhod diya khana aur kya wo aage chala gaya gulab jamun khatta tha usne bahut acha laga usko usne bahut khaya aur fir wo chala gaya tab usko bahut acha laga and then go then he returned from about kaafi lambi kahani hogi objection na to samjhe sir problem sir हाँ भाई यही था जो सो नहीं रहा था मुझे तो लाइक दैट थिंग मतलब यू हैव टू आपको आर्गुमेंटेशन आपके दिमाग को क्लिक करना पड़ेगा चाहे आप गलत बोल के करें चाहे आपको क्लिक करना पड़ेगा यू हैव टू क्लिक द थिंग यू हैव टू मेक द पॉट और यू वो फ्लॉ लाना पड़ेगा तब आप उसकी गाड़ी को जगा पाएंगे जागृत कर पाएंगे वी विल डिस्कस द ट्रेड्स इन डिटेल सम टाइम बट कनेक्टिंग आइडियाज इन कोर्सिव राइटिंग जो मैंने कहा एकेडमिक क्रेडिबिलिटी ऑफ कंटेंट देखिए कंटेंट शुड बी फैक्चुअली करेक्ट जब हम एकेडमिक राइटिंग लिखते हैं तो फैक्चुअली इट शुड बी करेक्ट द रेफरेंस मस्ट बी देयर उसका कोई रेफरेंस अपने इसमें अनटिलस यू आर गिविंग योर ओन थॉट्स कंप्लीटली बट इट इवन इफ यू आर डूइंग गिविंग योर ओन थॉट इट मस्ट बी सप्लीमेंटेड विद द प्रीवियस वर्क डन अनटिलस यू कैन नॉट कंपेयर योर आइडिया यू कैन नॉट क्लेम दैट योर आइडिया इनोवेटिव नाउ रीडर फ्रेंडलीनेस रैशनल लॉजिकल लैंग्वेज क्रिटिकल थिंकिंग रीडिंग दीज आर दीज सम ट्रेड्स of academic writing which must be there in a piece of writing. Now the journey of being an academic writer is quite personalized. Adaptation of attitude for understanding the difference between academic writing and other forms of writing. You must know ki writing kya academic writing kya. Iske bare mein difference pata hona chahiye. Attentive reading of academic writers for better exposure to write language and styles. Observation of macro level organization pattern in text. कंपैरिजन ऑफ पार्ट्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स यू मस्ट हैव डिफरेंट पार्ट्स जो होते हैं ना एकेडमिक राइटिंग अलग अलग जो पार्ट्स होते हैं इंट्रोडक्शन होता है रिजल्ट हो गया एक्सपेरिमेंट हो गया डिस्कशन पार्ट हो गया यू मस्ट नो अबाउट व्हाट टू पुट इन दोस पार्ट्स एंड व्हाट इज द स्टैंडर्ड थिंग एंड व्हाट इज योर एम टू टेक दैट टॉपिक इन टू दैट डोमेन एक्सेप्टेंस ऑफ नोवल्टी ऑफ एकेडमिक राइटिंग विद न्यू चैलेंजेस देखिए नोवल्टी होना बहुत जरूरी होता है मैं कहूँगा इस चीज पर नोवल होगी कोई चीज तो तभी छपी तभी पब्लिश होगी नोवल्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट नोवल्टी का डोमेन क्या है यू हैव टू हाईलाइट इट इन विच टर्म यू आर नोवल यू विल हैव टू हाईलाइट दैट पर्टिकुलर थिंग अप्रोच टुवर्ड्स द गुड सैंपल्स असाइनमेंट्स ऑफ एकेडमिक राइटर प्रैक्टिस एंड पेशेंस आर द की प्रैक्टिसिंग इज द की बिफोर यू स्टार्ट टू राइट प्रिपेयर योर सेल्फ बाई डेवलपिंग द कनेक्शन बिटवीन आइडियाज एज इट विल अलाउ यू टू कंस्ट्रक्ट द कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क देखिए कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क must be there. Connection between ideas. By updating the knowledge of current research trend in your discipline, you will have to bridge the gap between the whatever the work has been done and what is happening in the current scenario. Okay. By familiarizing yourself with the guidelines of the top journals of your field for their stylistic preferences. You know, each and every journal has different styles. Maybe. Most of the
However, some publishers are very good that they are adopting this same style, one style for all their journals. Very few publishers are there. ये हम कैपिटल कर चुके हैं ये सारा कर पाए क्योंकि मेरे दूसरे इसके लिए था जी मैं बता रहा हूँ आगे नेक्स्ट लाइन क्या जो बिजनेस वन बिजनेस वन हाँ ये दिस वन यू नो दिस इज द फ्लो ऑफ एक्शन इन एकेडमिक राइट व्हेन वी से प्रोसेस ऑफ एकेडमिक राइटिंग थोड़ा आया इसलिए नहीं क्योंकि एक्चुअली इट इज ए एनिमेशन इसलिए वो राइटिंग क्लियर नहीं है क्योंकि ये मेरे मॉड्यूल के लिए है एकेडमिक राइटिंग के मॉड्यूल के लिए है तो ये इट वॉज एनिमेशन जो मैंने पेस्ट किया तो कारण थोड़ा अच्छा नहीं आया ऊपर से बट क्रिटिकल रीडिंग इज द फर्स्ट स्टेप नॉलेज कलेक्शन फर्स्ट यू विल कलेक्ट दैट थिंग्स सेकेंड इज क्रिटिकल थिंकिंग आइडिया जनरेशन थर्ड इज फर्स्ट ड्राफ्ट यू विल प्रिपेयर आउटलाइन फ्रेमवर्क डेवलपमेंट विल डिस्कस इट ऑल्सो मल्टीपल ड्राफ्ट देन एक बार लिख दिया उसके बाद वो फाइनल नहीं हो जाता यू विल प्रिपेयर मल्टीपल ड्राफ्ट इन डिफरेंट सिटिंग्स एक सिटिंग में कभी पेपर को मत लिखिए नेवर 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 एवर राइट ए पेपर इन ए वन सिंगल शॉट ओके मल्टीपल ड्राफ्ट एंड देन प्रूफ रीड एंड फाइनलाइज दिस आइडिया दिस इज द बेसिक फ्लो ऑफ एक्शन अगर देयर आर सो मेनी पॉइंट्स इन बिटवीन देम बट अंटिल दिस यू प्रिपेयर अ गुड आउटलाइन विद अ गुड आइडिया यू कैन नॉट गो टू टू फॉर पब्लिकेशन ऑफ गुड पेपर सो डोंट बी हेजिटेंट टू एडमिट टू लर्न ट्राई टू टीगर एंड इनक्यूबेट एन इफेक्टिव एकेडमिक राइटर इन यू This I have discovered. It's my favorite quote. Who dares to teach, never ceases to learn. John Cotton Durham. बहुत अच्छा quote है जो मैं अपने सामने हमेशा रखता हूँ. मेरे chamber में मतलब मेरे सामने लिखा रहता है. तब anyway, that's why. D का क्या scene है? D कितने? थोड़े मुझे बता दीजिएगा जब तक. इम्पॉर्टेंस ऑफ एकेडमिक राइटिंग ना आई एम कमिंग टू विद रिस्पेक्ट टू द इम्पॉर्टेंस अगर हम थोड़ा थोड़ा जल्दी करेंगे ताकि हम बेसिक चीज पे हम ज्यादा फोकस कर सकें और आई वुड लाइक टू स्पेंड मोर टाइम इन डिस्कशन इम्पॉर्टेंस ऑफ एकेडमिक राइटिंग प्लीज लर्निंग आउटकम्स यू शुड बी एबल टू द इम्पॉर्टेंस ऑफ एकेडमिक राइटिंग इन रिस्पेक्ट टू व्हाई एंड हाउ इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर एकेडमिशियन स्टूडेंट रिसर्चर इंस्टीट्यूशन एंड करंट चैलेंजेस विद रिस्पेक्ट टू द एकेडमिक राइटिंग No, these are the stakeholders. Four stakeholders are of academic writing are there. Academicians, we, the teachers, students, researchers, and institutions. For academician, I will take सबसे पहले अपनी बात करते हैं. Effective and well-accepted medium to disseminate the knowledge. We are owed to disseminate the knowledge. Apart from your classroom teaching, if you go for publication, you will reach to more learners and students and will be able to disseminate your knowledge globally. So why do we look the global? देखिए तो आप ऐसा नहीं है कि आप रिसर्च नहीं कर रहे तो आप राइटिंग कैसे कर रहे हैं एक दिमाग से ये भी चीजें निकालते हैं कॉन्सेप्चुअल पेपर यू कैन राइट इन द आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी वेरी गुड मेरा तो कई बार मन करता है कि मैं कुछ लिखूं मैं आई कुडंट गेट द टाइम बहुत जगह गर्दन ने फंसा रखी है तो उस कारण समय नहीं मिल पाता है अदरवाइज आई एम अ गुड पोएट ऑल्सो आई यूज टू राइट गुड पोएट्री तो आई यूज टू राइट समटाइम्स हर फील्ड में अपना अपने को रखने से खासकर पढ़ने की हैबिट और पढ़ने लिटरेचर का मुझे बहुत शौक है लिटरेचर में बहुत पढ़ा है गोपाल दास नीरज का मैं जो है मैं पूजा करता हूँ जैसे उनकी जब वो गए तो उससे बहुत दुख हुआ खैर नीरज साहब हुए धर्मवीर भारती हुए चाहे सोमनाथ आचार्य चतुर्सेन शास्त्री बहुत अच्छा नॉवल जो मैंने पढ़ा था सोमनाथ के उस पर था बाकी सो मेनी नॉवल्स खाली हिंदी नहीं इंग्लिश के नॉवल माइकल क्रिस्टन के सारे नॉवल पढ़ रखे ऑलमोस्ट जो 98-99 तक आए होंगे उसके बाद नहीं पढ़े 99 तक पढ़े होंगे 99-2000 तक पढ़े होंगे उसके बाद इंग्लिश नॉवल हो चाहे हिंदी पोएट्री हिंदी लिटरेचर हिंदी में नॉवल ज़्यादा नहीं पढ़ा एक दो लिटरेरी नॉवल पढ़े होंगे बट आई मीन टू से लर्निंग जब हम पढ़ते हैं ना किसी चीज़ को ये मैं ये नहीं कह रहा कि देखिए हमारे अक्सर हमारी आदत होगी हम लोग अक्सर जो है एक तो मैगजीन पढ़ने की आदत छूट गई पढ़ने की फिजिकल फॉर्म में किसी चीज़ को पढ़ने की पेन उठाने की आदत छूट गई राइटिंग आई विल कम अप द थिंग्स दे इट इज अ टूल खैर उसकी बात करता हूँ कि राइटिंग की बात करता हूँ कि राइटिंग में ये क्यों जरूरी है पढ़ना और लिखना फिजिकली
ए टूल फॉर असेसिंग द एलिजिबिलिटी फॉर फ्रेश एकेडमिक एंड रिसर्च पोजीशन फॉर प्रमोशन। ये आप अच्छी तरह जानते हैं कि किस लिए रोना चल रहा है, कि क्यों लिखना है, कितने लिखना है, क्या नंबरों की दौड़ है, ये सब हम अच्छी तरह जानते हैं। आई डोंट वांट टू गो इनटू डिटेल ऑफ दैट। ए बेंचमार्क टू असेस द एकेडमिक प्रोफिशिएंसी, ऑब्वियसली हमेशा जो है छूटते ही जो है आप अपने रिसर्चर को पूछते हो, जैसे कितने पेपर है रहे, लाइक कितने पेपर का आए रहे, घूम फिर के वहीं पर आती है चीज़ें। होता क्या कि हमारे यहाँ, क्योंकि हमें भी मालूम है साहब कि जो नंबर हम मिल रहे हैं, जो इवेल्यूशन हो रहे हैं, दे आर नॉट द एक्चुअल पिक्चर ऑफ द स्टूडेंट। एंड स्पेशली जर्नल्स पब्लिकेशन इज अ टफ जॉब। इन एक्चुअल राइटिंग की बात कर रहा हूँ मैं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दो जर्नल्स विच आर पीडियाट्री जर्नल्स, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दो। But without any access to CV of an academician, the publications are always reliable indicator of his or expertise. आप उस academician, आपके पास CV नहीं है, आपने उसका नाम डाला Google में, उसके पेपर में, then you can have an idea या वो किस लेवल का रिसर्चर। जैसे मैंने गूगल स्कॉलर का प्रोफाइल आपको बताया था, गूगल स्कॉलर में आप प्रोफाइल देख सकते हैं, नहीं भी एक तो गूगल में डालेंगे तो वैसे ही नाम का पेपर पता चल जाएंगे, तो यू कैन हैव एन आइडिया कि वो कैसा है। फॉर एग्जाम्पल, डू यू गेट द रिव्यूअर्स इन्विटेशन बाय रिप्यूटेड जर्नल्स? If yes, surely you might be having good publication record in that area of research. अच्छे researcher को review, जो अच्छे journals हैं वो reviewer के लिए invite अक्सर करते हैं, तो review करना चाहिए। देखिए Tom, Dick and Harry, वो TDH जो journals हैं उनकी बात छोड़ दीजिए, always accept the reviewer invitation। अगर आपको आते हैं तो उनको सीखिए learn। मैं कितना भी busy हूँ समय जरूर निकालता हूँ reviews के लिए। I am in the review board of, don't know the numbers, I think I know the name of publishers for major elsewhere, Springer, Bentham Science, Taylor and Francis, and most of these prestigious publishers of journal, and I think more than 50 journals, for journals I have reviewed the papers. But review means I learn from something, पता चलता है यार उसने कैसे काम किया, कि मेरे को भी मेरे पे review जो होने आएगा वो मेरे से related work का ही होगा, नहीं होगा तो मैं मना कर देता हूँ, I don't waste my energy there. तो मैं सीखता हूँ उस चीज से यार, जो हो सकता है। देन आई यूज टू स्टडी विद लोकेश बाई स्टूडेंट, यार ये कर सकते हैं क्या अपन, ये कर सकते हैं, ये हो सकता है। देन आई ब्रेन स्ट्रॉन्ग करते हैं, उसका काम तो करना ही है और उससे अपना फायदा भी उठाना, मतलब तो काम ऐसा करें जिसको अपने को भी हेल्प मिले। तो रिव्यू करने में भी अपने को नॉलेज अपडेट होता है। टूल ऑफ इंटेलेक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन टू नॉलेज डोमेन, टीचर इज ओड टू गिव सिग्निफिकेंट इंटेलेक्चुअल कॉन्ट्रीब्यूशन टू द नॉलेज डोमेन, इवन इफ यू आर नॉट एन एक्टिव रिसर्चर, यू नीड टू राइट and contribute in learning process, so why do you want to limit yourself to a few students? Yeah, come up and contribute. How good you are a teacher is generally assessed and approved by academic writing. Pucha kya ji, class mein hum kya karte hain, kya nahi karte hain? Students to humare best judge the students hi hote hain, theek hai? Lekin padhne padhane ke alawa, keval class tak simit rehne ke alawa, agar hum kuch achhi baat karte hain, to kyun na hum, chahe hum simple baat bhi karte hain, jo humari thought hai, aap kyun na usko Facebook pe share kare, kisi social media mein share kare, blog likhe, you can write good blog, science blog. आपको बताऊं साइंस कम्युनिकेशन में जो है DST अवार्ड देता है। यू राइट ए गुड आर्टिकल जस्ट फॉर न्यूज़पेपर, कहीं स्टोरी आपने जर्नल में देखी, कोई स्टडी की, उसको अच्छे हिंदी में रूपांतरण करके अपने हिंदी में लिखा है, DST बहुत अच्छा प्राइज देता है न्यूज में लिखने का। रिकॉग्निशन इज ऑलवेज देयर, जब भी कोई आप अच्छा काम करेंगे DST में जो है, आप कोई बुक है, AICT गिव्स फॉर टेक्निकल बुक राइटर्स, अगर आप हिंदी में लिखते हैं तो उसके लिए वो अवार्ड देता है, उसमें उसकी अवार्ड की श्रेणी है, अगर आप वो तो अवार्ड, यू कैन विन दैट अवार्ड। ऐसा संभावना है सब जगह है, पता होना चाहिए। सो फॉर स्टूडेंट्स, नाउ कमिंग टू द स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स हार्डली गो फॉर राइट, आपको पता ही है राइटिंग वो जो तभी मर पड़ के करते जब 3 घंटे एग्जाम में बिठाते हो, बाकी तो वो आजकल सब फोन में ही रहते हैं, उनको टाइम टेबल लग गया एग्जाम का, तो नो वन इज हैविंग पेन इन हिज पॉकेट, दे कम एंड क्लिक द फोटोग्राफ, उनको वो भी फुर्सत नहीं कि वो लिख ले, ठीक है। सो व्हेन इट कम्स टू डिलीवर ए पीस ऑफ एकेडमिक राइटिंग, इट बिकम्स ए हरिकेन टास्क फॉर देम, वो आप बता। सो डोंट जस्ट वेट फॉर द लास्ट मोमेंट फॉर डिलीवरिंग, प्रैक्टिस एकेडमिक राइटिंग। सो फॉर स्टूडेंट्स, एकेडमिक राइटिंग इज इंपॉर्टेंट फॉर गेटिंग मेनी वाइटल बेनिफिट्स। नेक्स्ट, इट ओपन्स अप योर माइंड, स्टूडेंट्स का माइंड खुलता है जब वो लिखते हैं। व्हेन यू राइट, वही बात जो मैं आपको कह रहा था मैं बताऊंगा आपको, कि व्हेन यू राइट योर ब्रेन वर्क्स मोर इफेक्टिवली एंड न्यू एरियाज ऑफ ब्रेन स्टार्ट वर्किंग। Refer the article, This is Your Brain on Writing, from the New York Times, June 20, 2014. Net mein available hai article. And how handwriting trains the brain. Writings can have
सिमिलर इफेक्ट ऑन द माइंड एट मेडिटेशन. ये प्रूवन स्टडीज है.